अस्सलामुअलैकुम। ए वेखो जी साडी कट्टी लाडली जी है जे, इनू पानी नहीं चंगा लगता। सवेरे सवेरे इनू असीं छड्डने आ पानी लई। ये पानी में वेख्या आले दुआले जीबा मार लेंदी। हुण इन्हें मेरे मगर टुर पैना है। इनू मैं बाहर बन्न होना आई जांदी रेड़े हल वेंदी है। की पता मैनू जो ही लवे इहदे विच। आ वेखो हुण इन्हें पानी सिर्फ दिहाड़ी च ना बल्कि 24 घंटे च एक ही पीना। हलो हुण मेरे को खिच्ची नहीं जाती पी, वेर गई। हुण मैनू इत्थे टायर ते बंन देन लगा। अगों मैं नवां लैके आवांगा डंगर। लो ऐ मैं बन लईए घंटा ला के। हुण मैं अंदरों होर लैन चलां। ए वेखो भी बेफिक्रा होकर बैठा। मैं इनू को फिक्र ना फाका। इन्हां भी पट्ठे खा ले ने, ये भी वेले हो खलोते हैं। इन्हां सारिਆਂ ਨੂੰ मैं बाहर बन्नना धुप्पे ते इत्थे ही आपां वीडियो खत्म करने। अल्लाह हाफिज़।